हेलो फ्रेंड, टेक्निकल सवेरा में आपका स्वागत है। मैं हूं अहमद कुरैशी। आज देखेंगे होम थिएटर। इसके इसके जो बाहर की जो साउंड चलते हैं उसका प्रॉब्लम आ रहा है। इसको अभी आईसी सर्किट इसके जल सके। ये इसका सामने का लुक आपके टेक्निकल सवेरा में। आज होम थिएटर की जो बाहर की साउंड रहते हैं बूफर चालू है, बाहर की आवाज़ नहीं आ रही है, आज वो देखेंगे। इसके बैक कवर खुला हुआ है और इसके एसी चले भी। चलो देखते इसके कवर खुला हुआ है इसका। चलो देखिए इसका जो है एक ये वाला एसी जो चला हुआ है 20-30, और एक ये वाला एसी जिससे बाहर की साउंड की आवाज़ नहीं आ रही इसकी। इसे अपन 62-83 एसी में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि 20-30 एसी अपने पास अवेलेबल नहीं है। चलो अब अच्छे से ये एसी निकाल लेंगे दूसरे वाला।